कभी सोचा हमें हिचकी क्यों आती है? जब हम बहुत फास्ट खाना खाते हैं या अचानक ठंडी ड्रिंक पी लेते हैं तभी हिकअप स्टार्ट होते हैं। इसका रीज़न है एक मसल जिसे डायफ्राम कहते हैं। डायफ्राम हमारी ब्रीथिंग कंट्रोल करता है। जब ये मसल अचानक इरिटेट होता है तो वो बिना वार्निंग कॉन्ट्रैक्ट कर जाता है। इस कॉन्ट्रैक्शन के साथ ही वोकल कॉर्ड तुरंत बंद हो जाता है और इस वजह से हिक साउंड आती है।